मेरे लाडले भाई लोगों, क्या तुमने कभी सोचा कि तोता बोल कैसे लेता है और मतलब सेम टू सेम हमारी तरह बोल लेता है। तो देखो, हमारे गले के अंदर एक लैरिंक्स नाम का पार्ट होता है जिससे हवा निकलती है और उस हवा को कंट्रोल करती है उसके ऊपर लगी ये मसल, और फिर हमारी जीभ और होंठ मिलकर उस हवा को काटती है यानी शेप देती है, जिस वजह से हम बोल पाते हैं। वैसे ही तोते के गले के अंदर हमारे जैसा ही एक सिरिंक्स नाम का पार्ट होता है जो हवा को कंट्रोल करता है, और तोते की जीभ भी बाकी पक्षियों के मुकाबले ज्यादा फ्लेक्सिबल होती है जिसकी वजह से वो हवा को शेप दे पाता है। लेकिन बोलने के लिए इतना ही काफी नहीं है, तोते के दिमाग में सॉन्ग सिस्टम नाम का पार्ट काफी अच्छा होता है जिस वजह से वो दूसरों की नकल आसानी से कर पाता है और सेम टू सेम बोल पाता है।